फर्क बंदम से छीमे देखे गा गिन के रे कुछ कुत्ते पत्ते खा गए गा गिन छीमे दे छीमा मर गया 7 किलो पर लगी थे इसके चलना हर क्या थोड़ा उससे तले तले साइड पे तले हटा पहले का दर्द नहीं ओके ओके मिट्टी काट के लेना चाहिए मिट्टी करवा खड़ी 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 भाई देख भाई ये थामड़े लाइन ओ भारी
खाने के टाइम रहने में लग गया और एक मार फिर गए तो चल लिए कबूतरी यही थी वही क्या करेंगे चलो खड़े से देख रहे जी और मैं था तुम ऊपर टूरना फिर पता देखा पड़ेगा नहीं तो चाह गए चंगा किधर टाइम लगता है तो ना अकेला मारा ही का देते हैं दांत ही क्यों मार कर दे चाय को हेलो ये लामा इतना वाला तुमने सी मेरा सच्चे करके मशीन में गिरेगा मार हमारा ये ठीक है कोटा पूरा निकाल नहीं होगा तो आओ यहाँ हो जाएंगे
हाँ हाँ दसी दसी पड़े ना भी वीडियो बढ़ती भी है तो टेंशन ना कर ओए खोल ओए खोल बना वीडियो बढ़ती क्या मैंने कुत्ता खोले बड़ा कुत्ता जरा ये बोल सा करे अरे भी ये दिखा ले दे ये मुला ये दिखा ले दे ये अनवर लटो दिखा ले ये अनवर लटो दिखा ले हां जी ये असल मंडी दा ये वे ये लोड है आवे तेरे रखा से दे बस सही है मैं तो अक्सर मिट्टी से पड़ते ये ले गुडे थोड़ा कचरा बन नहीं लगा लाटों से जा रखूं आधा कौन है घर बंद के बाल हैं
मजेदार आ जाएगा मशीना हंसते ठीक है फिर फंस गया ओए